क्या आप जानते हैं कार और ट्रक की तरह प्लेन के आगे भी वाइपर लगे होते हैं, लेकिन एक पायलट कभी इनका इस्तेमाल क्यों नहीं करता। और तो और कोई इंसान गलती से प्लेन के इंजन के अंदर चला जाए तो उसका क्या होगा, चलिए जानते हैं दोस्तों। प्लेन में लगे एक इंजन का वजन 4000 किलो से 4500 किलो तक होता है, जो एक ट्रेन के इंजन से 10 गुना ज्यादा शक्तिशाली होता है। इतने ताकतवर है कि जिनके सामने अगर कोई गाड़ी भी आ जाए तो उसको अपने अंदर खींच लेगा। ऐसी ही घटना 2015 में मुंबई में हुई, जिसमें प्लेन का पायलट गलती से प्लेन के इंजन को शुरू कर देता है, जिससे प्लेन को चेक कर रहा होता है एक टेक्नीशियन उसके अंदर चला जाता है। अगर आप इंडियन लवर हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।